हाय दोस्तों, मैं अंश वाल्मीकि और मैं आज लखनऊ में बारिश के बाद जल भराव की समस्या पर वीडियो बना रहा हूँ। सबसे पहले मैं कहना चाहूँगा, अगर दोस्तों आपने अभी तक मेरे चैनल गली के रॉक स्टार अंश को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। तो दोस्तों, मैं अभी आपको लखनऊ के एयरपोर्ट का नज़ारा दिखाने वाला हूँ। यहाँ पर किस तरह से यहाँ की रोडें जो हैं वो नदियों में बदल चुकी हैं। तो दोस्तों, मैं आपको ले चलता हूँ। दोस्तों, जो आप ये अभी नज़ारा देख रहे हैं, ये एयरपोर्ट पार्किंग एरिया का है, जहाँ पर हर तरफ पानी भरा हुआ है। जहाँ तक आपकी नज़रें जाएंगी वहाँ तक। ये देखिए दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पर एक एक गली में पूरी तरह से पानी भरा हुआ है। बिल्कुल नदी बन चुकी है यहाँ की रोडें। और मैं आपको आगे ले चलता हूँ। थोड़ी ही रोड नहीं, यहाँ की हर रोड पे पानी भर चुका है। पूरी तरह से ये नदियों में तब्दील हो चुका है दोस्तों। तो अभी मैं आपको एयरपोर्ट से एग्ज़िट की तरफ ले जा रहा हूँ। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं इतना ही दिखाना चाहता हूँ। प्लीज़ मेरे चैनल गली के रॉक स्टार अंश को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट करें। धन्यवाद।